क्या ही है? यहाँ पर ये लड़की 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चुम्मी दे रही है, वो भी एक नाजायज मर्द को। और ये टीपू सुल्तान को देखो, ऊपर तो ऐसे देख रहा है जैसे आसमान में शक्तिमान उड़ रहा हो। दीदी हाथ जोड़ के बोलता हूँ, ये हरकत वापस मत करना। तूने दर्द दिया है इतने, अंबर पे सितारे जितने। हेलो बजरंग दल। नहीं मतलब क्या हो जाएगा? नहीं मतलब बहन क्या हो जाएगा? अगर तूने उसको चुम्मी नहीं दी तो क्या उसका लिंक छूटा हो जाएगा? दोस्तों यही कारण है उस दिन सर्वर डाउन हुआ था।